और आज की इस वाली वीडियो में हम लोग बात करेंगे Oppo Reno 4 Pro स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक के बारे में। तो भाई सबसे पहले तो ये स्मार्टफोन चाइना के अंदर लॉन्च हो चुका है 3800 युआन यानी कि तकरीबन 40,000 इंडियन रुपए की शुरुआती कीमत पर, और अभी ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होने वाला है 31 जुलाई के दिन। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इसकी अनबॉक्सिंग पर एक नज़र डाल लीजिए, क्योंकि ये अनबॉक्सिंग है इसके इंडियन वेरिएंट की। हालांकि ये अनबॉक्सिंग मेरी नहीं है, लेकिन फिर भी ये अनबॉक्सिंग काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है ट्विटर और इंस्टाग्राम पर, क्योंकि जो Reno 4 Pro का चाइनीज़ वेरिएंट है और जो इंडियन वेरिएंट है उन दोनों के बीच हमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, और वो डिफरेंसेस ये वाली वीडियो क्लियर कर देती है। जैसे कि जो चाइनीज़ वेरिएंट है वहाँ पर हमें 48 मेगापिक्सल प्लस ट्रिपल रियर कैमरास का सेटअप मिलता है, लेकिन इंडियन वेरिएंट में हमें 48 मेगापिक्सल से क्वाड रियर कैमरास का सेटअप मिलता है। जो चाइनीज़ वेरिएंट है उसके अंदर हमें 3.5 mm का हेडफोन जैक नहीं मिलता है, लेकिन इंडियन वेरिएंट में 3.5 mm हेडफोन जैक दिया गया है। लेकिन जो चाइनीज़ वेरिएंट है वहाँ पर हमें Qualcomm Snapdragon 765G चिपसेट देखने को मिलता है, लेकिन इंडियन वेरिएंट में Qualcomm Snapdragon 720G चिपसेट मिलता है। दोनों के बीच अगर कंपैरिजन करें तो 765G काफ़ी आगे निकल जाता है परफॉर्मेंस के मामले में, और 720G थोड़ा सा पीछे रह जाता है। साथ ही साथ जो चाइनीज़ वेरिएंट है उसके अंदर 5G का सपोर्ट मिलता है, लेकिन जो इंडियन वेरिएंट है वहाँ पर हमें 5G का सपोर्ट नहीं मिलता है, सिर्फ 4G इनेबल्ड ही डिवाइस है। इस स्मार्टफोन के अंदर और भी काफ़ी सारे फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि शुरुआत करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो अभी सबसे पहले तो यहाँ पर हमें 6.55 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन है 1080x2400 पिक्सल्स का। साथ ही साथ 402 ppi दी गई है इसकी डेंसिटी, 90% है इसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, HDR10+ का सपोर्ट है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा, और 800 निट्स तक की ब्राइटनेस लेवल देखने को मिल जाएगा। और इसी स्मार्टफोन में फ्रंट में और बैक दोनों साइड में ही कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 6 का सपोर्ट मिलता है, एल्यूमिनियम का फ्रेम देखने को मिलता है, 7.6 mm की है इसकी थिकनेस, और 172 ग्राम्स का दिया है इसके अंदर वजन। बात करें इसी स्मार्टफोन के प्रोसेसर वगैरह की, तो यहाँ पर हमें Qualcomm Snapdragon 720G चिपसेट देखने को मिलता है, जिसके अंदर हमें एंड्रॉयड का वर्जन 10 का सपोर्ट मिल जाएगा, और ColorOS 7.2 की स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। बात करें इसी स्मार्टफोन में कैमराज की, तो यहाँ पर हमें इंडियन वेरिएंट में 48 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमराज का सेटअप देखने को मिलता है, जिसके अंदर 48 मेगापिक्सल मेन कैमरा है, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल के काम आएगा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस के काम आएगा, और दूसरा 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस के काम आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर हमें 4K की रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिल जाता है 30 FPS पर, 1080p की रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो 240 FPS पर, और यहाँ पर आप सुपर स्लो मोशन की वीडियोज़, जी हाँ 720p की वीडियोज़ 960 FPS पर भी रिकॉर्ड कर सकते हो। और फ्रंट कैमरा यहाँ पर दिया है 32 मेगापिक्सल का, जो कि आएगा पंच होल के रूप में, और फ्रंट कैमरा से भी आप 1080p की रिकॉर्डिंग कैप्चर कर सकते हो। बात करें इसी स्मार्टफोन में मेमोरी वगैरह की, तो भाई यहाँ पर हमें 2 वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे इंडिया के अंदर, एक होगा 8GB 128GB, और दूसरा होगा 12GB 256GB। साथ साथ यहाँ पर आपको 256GB तक माइक्रो SD कार्ड के थ्रू एक्सपेंड स्टोरेज का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो स्टोरेज टाइप है वो है UFS 2.1 और LPDDR4X की रैम दी गई है। साथ ही साथ बात करें इस स्मार्टफोन की बैटरी की, तो यहाँ पर हमें 4000 mAh की काफ़ी सही बैटरी देखने को मिलती है, जिसके अंदर हमें 65 वोल्ट्स की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा, जो आपके फ़ोन को मात्र 15 मिनट के अंदर 60% चार्ज कर देता है, और मात्र 36 मिनट में पूरा 0 से 100% चार्ज कर देता है। और अच्छी बात यह है ओप्पो की कि जो फास्ट चार्जर है, यानी कि जो 65 वोल्ट का फास्ट चार्जर है, ये आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। बात करें स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स की, कुछ और की हाईलाइट की, जैसे कि सबसे पहले तो यहाँ पर हमें 3.5 mm का हेडफोन जैक मिलता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, फेस अनलॉक का सिस्टम है, USB Type-C का सपोर्ट है, और यहाँ पर हमें 4G का सपोर्ट और डुअल सिम का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग और कलर्स वेरिएंट वगैरह की, तो भाई अभी के लिए ये स्मार्टफोन सिर्फ 3 कलर वेरिएंट के अंदर आता है, जिसमें एक होगा ब्लैक, एक होगा ब्लू, और एक होगा वाइट।
हो सकता है इस स्मार्टफोन के एक ग्रीन और एक रेड कलर वेरिएंट भी हमें काफ़ी जल्दी इंडिया में देखने को मिल जाए। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो भाई ये स्मार्टफोन 40,000 रुपये की शुरुआती कीमत पर लॉन्च हुआ है चाइना के अंदर, लेकिन इंडिया में इसके कुछ कम फीचर्स हमें देखने को मिले हैं। तो हो सकता है ये स्मार्टफोन 25 से 28,000 रुपये की कीमत पर इंडिया में लॉन्च हो, और अगर ऐसा होता है तो ये स्मार्टफोन वन प्लस नोड को काफ़ी सही टक्कर देता हुआ नजर आएगा। बाकी इसकी ऑफिशियल प्राइसिंग और इसकी बेस्ट बाय लिंक यानी कि डिस्काउंट पर जो बाय लिंक है उसको मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लगा दूंगा। तो दोस्तों बस आज की जो भी वीडियो थी जहाँ पर मैंने आपको ओप्पो रेनो 4 प्रो के बारे में बताया है वो यही थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना हिंदी के अंदर टेक्नोलॉजी की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की वीडियोज लाता हूँ। मैं मयंक कुमार, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।